वैसे तो मैं कुछ खास नहीं लिखती, लिखती हूँ अपने जज्बात, तेरे जज्बात नहीं लिखती। वैसे तो मैं कुछ खास नहीं लिखती, लिखती हूँ अपने जज्बात, तेरे जज्बात नहीं लिखती। और लिख डाली वो सारी मोहब्बत मैंने उन पन्नों पे, यार लिखती हूँ अपना नाम, बस तेरा नाम नहीं लिखती। तो सुनिएगा सबसे पहले उनके लिए, जिनकी वजह से हम सब यहाँ पे आए, कि मिटा के ही बनाने वाला खुदा है मुझको संभालने वाला, मिटा के ही बनाने वाला खुदा है मुझको संभालने वाला, जब जब भटके मंजिल से अपनी वही तो है राह दिखाने वाला, कि जब जब भटके मंजिल से अपनी वही तो राह दिखाने वाला, मुझ ना समझ को समझ कहाँ, सही गलत में फ़र्क कहाँ, जो अच्छा है मेरे लिए वही तो है वो दिलाने वाला, कि जो अच्छा है मेरे लिए वही तो है बस वो दिलाने वाला। और सुनिएगा कि दिल और दिमाग में लड़ाई चल रही है, कि जान के सब कुछ क्यों अनजान बनते हो, ऐ दिल तुम क्यों इतने नादान बनते हो, कि जान के सब कुछ क्यों अनजान बनते हो, ऐ दिल क्यों तुम इतने नादान बनते हो, छीन के सुकून मेरा कितने चैन से बैठे हो, या क्यों तुम मेरी ज़िंदगी के ठेकेदार बनते हो, कि छीन के सुकून मेरा कितने चैन से बैठे हो, या क्यों तुम मेरी ज़िंदगी के ठेकेदार बनते हो। और सुनिएगा कि पापा के लिए, कि बेपरवाह होकर खुद से हमारी परवाह करते हैं, कभी जो पूछा हाल उनका सब ठीक है कहते हैं, कि बेपरवाह होकर खुद से हमारी परवाह करते हैं, कभी जो पूछा हाल उनका सब ठीक है कहते हैं, दुनिया से लड़ जाए हमारे खातिर मगर खुद से अकेले ही लड़ते हैं, खुद रहते हैं धूप में मगर हमें छाँव देते हैं, कि खुद रहते हैं धूप में मगर हमें छाँव देते हैं, मैंने कोई और ना देखा दूसरा शख्स इतना प्यारा, यार एक ही तो है जिन्हें हम पापा कहते हैं, यार एक ही तो है जिन्हें हम पापा कहते हैं। आज सुनिएगा कि अब नहीं आवाज़ देनी किसी को, अब नहीं बताना है उनके बिना क्या हाल है मेरा, यार अब नहीं जताना है, कि अब नहीं आवाज़ देनी किसी को, अब नहीं बताना है उनके बिना क्या हाल है मेरा, अब नहीं जताना है, अब तो ये देखना है हमें किनकी बात, अब तो ये देखना है हमें किनको मेरी कदर है, किनकी सिर्फ बातों में बसते हैं हम, यार किसके दिल में घर है। कि बदल दिए हैं रास्ते अब ना कहीं टकरार होगी, मिल भी गए गलती से अगर, यार पहली सी ना बात होगी, कि बदल दिए हैं रास्ते अब ना कहीं टकरार होगी, मिल भी गए गलती से अगर, पहली सी ना बात होगी, सारा मसला दिल का था अब ये लड़की ना इश्क में बीमार होगी, कि सारा मसला दिल का था अब ये लड़की ना इश्क में बीमार होगी, बना लिया है पत्थर का खुद को, कसम खुदा की एक चीख भी ना इस गले के पार होगी। ये ऐसे नटखट सा लिखा है थोड़ा सा, कि उनसे ये दिल लगाने का इरादा ना था, उनकी नज़रों में आने का इरादा ना था, उनसे ये दिल लगाने का इरादा ना था, उनकी नज़रों में आने का इरादा ना था, हमने तो हाथ थामा दोस्ती के खातिर, ये उम्र भर साथ निभाने का इरादा ना था, कि हमने तो हाथ थामा था दोस्ती के खातिर, ये उम्र भर साथ निभाने का इरादा ना था, और जब आवाज़ दी पीछे से उन्होंने, यार मुड़ के मुस्कराने का इरादा ना था, और लगा लिया गले से उन्हें दिले सुकून के खातिर, यार फिर छोड़ के जाने का इरादा ना था। और सुनिएगा कि सिर्फ पाने से मोहब्बत पूरी नहीं होती, मैंने खुद में कुछ सिर्फ पाने से मोहब्बत पूरी नहीं होती, मैंने खुद में तुझको कुछ यूँ बसा लिया, कोई पुकारे नाम तुम्हारा दौड़ा मैं चला आता हूँ, यार मैंने खुद को तुम बना दिया। और सुनिएगा जी, कि गलती हमारी कुछ भी नहीं, क्यों हमें गुनहगार कर दिया, गलती हमारी कुछ भी नहीं, क्यों हमें गुनहगार कर दिया, यार मोहब्बत हुई तो उस शख्स से हुई जिसने हमें बर्बाद कर दिया। कोई किसी और पे उंगली कैसे उठा सकता है, जब खुद की नीयत में झोल हो तो किसी और को दोषी कैसे बता सकता है, कोई किसी और पे उंगली कैसे उठा सकता है, जब खुद की नीयत में झोल हो तो किसी और को दोषी कैसे बता सकता है, जब एक लड़का एक लड़की बात करते हैं तो हर बात गलत नहीं होती, लड़का लड़की को भी अपना दोस्त बना सकता है, कि जब एक लड़का एक लड़की बात करते हैं तो हर बात गलत नहीं होती, लड़का लड़की को भी अपना दोस्त बना सकता है, और ये जो जगह जगह पे कैरेक्टर का सर्टिफिकेट देने वाले ठेकेदार बैठे हो ना,
ये जगह जगह पे करेक्टर का सर्टिफिकेट देने वाले ठेकेदार बैठे होना खैरियत है तुम्हारी जब तक इंसान चुप है, वरना वो तुम्हें भी तुम्हारी औकात दिखा सकता है। शुक्रिया।